अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है जावेद खान। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल शेरी बॉय चैनल। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत होंगे। आज फ्रेंड्स हमने छोटा सा सेटअप बनाना है जिसमें हमने ये मक्खियाँ वगैरह लगानी है। छोटा सा केज है हमारे पास, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारे पास एक छोटा सा केज है, इसमें हमने मक्खियाँ लगानी है। तो छोटा सा हमने सेटअप बनाना है, तो हमारे साथ में इंशाल्लाह। तो फ्रेंड्स, ये हमने छोटा सा केज बनाया है, अपने बच्चे छोटा सा सेटअप बनाया है जिसमें आज हम मक्खियाँ वगैरह लगाते हैं। ये तो हमारे साथ ही वीडियो को पूरा देखें। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप सब्सक्राइब कर दें और बेल वाले बटन को भी दबा दें ताकि हमारी नई अपडेट आप तक पहुंचती रहे। फ्रेंड्स, ये हमारी मक्खियाँ तो लगी हैं। अभी हमने एक लापर से छोड़ा है। लापर में काम करना है, हमारे पास एक है वो पीछे से वो इसमें छोड़ेंगे तो देखते हैं क्या प्रोग्रेस होती है हमारे पास। अभी जाते हैं अपने लापर के पेड़ पास और वो पेड़ से हम अभी छोड़ेंगे। चलो फ्रेंड्स, हमने अपना पेड़ छोड़ दिया है, आप चेक कर सकते हैं। हमने लेकर उनकी छोड़ी इंशाल्लाह ये यूज करेंगे। मुझे तो थोड़ी परेशान हो गई। फ्रेंड्स, अभी हम इनको दाना वगैरह डालते हैं। तो उम्मीद है कि आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। जो छोटी सी हमने कॉलोनी बनाई है, इसमें हमने एक पेयर लव बर्ड का छोड़ा है, तो इंशाल्लाह इसमें और भी लव बर्ड के पेयर ला के छोड़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही था। अल्लाह हाफिज़। दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल वाले बटन को दबा दें ताकि हमारी नई अपडेट आप तक पहुँचती रहे। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ कल इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।